सबने ये कभी हमेशा तो किया ही होगा, कभी ना कभी ये उंगली तोड़ना, ये आवाज़ कई बार बड़ी सेटिस्फेक्शन लगती है ना कि भी कि मस्त हो रही है और उंगली उसके बाद फ्री हो जाती है। तो कई पेशेंट्स आते हैं, वो बोलते हैं कि मैडम ऐसा नहीं करना चाहिए ना, हमारा बच्चा ये बार बार करता रहता है, उसको ये ऐसे करने देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, इससे जॉइंट ख़राब होते हैं कि क्या होता है। तो ये कट कट की जो आवाज़ आती है ये क्यों आती है, तो आज हम इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे कि ये जॉइंट्स में आवाज़ क्यों आती है, क्या ये एबनॉर्मल है, ये नॉर्मल है, क्या इस आवाज़ से हमको डरना चाहिए। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं कि ये कट कट की आवाज़ जॉइंट्स में क्यों आती है। तो ये जैसे मैंने कहा उंगली को फोड़ना है, ये हम बहुत बार किए हैं और करने में बड़ा सेटिस्फेक्शन भी होता है। बट कई बार पेशेंट्स जैसे कहते हैं कि घुटने से भी उठते हैं तो कट की आवाज़ आती है, या घुटना हिलाते हैं तो कड़ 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 की आवाज़ आती है। तो ये एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ हर जॉइंट में एक जॉइंट के ऊपर एक कवरिंग होती है, झिल्ली जैसी होती है, और झिल्ली के अंदर हड्डियों के बीच में हल्का सा तेल होता है जो ग्रीसिंग के लिए होता है, ये आप सबको पता ही होगा। और हर जॉइंट में होता है, ऐसा नहीं कि ये छोटे जोड़ है तो इसमें नहीं होगा, सिर्फ बड़े जॉइंट्स में होता है, ऐसा नहीं। हर छोटे से छोटे जोड़ में भी एक झिल्ली होती है और उसमें थोड़ा सा ऑयल होता है, और इस ऑयल में साथ में थोड़ी थोड़ी एयर भी होती है। तो एयर में जैसे हम सब जानते हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जो भी गैसेस होती हैं, तो थोड़ी एयर होती है। तो जब भी हम इस पर ऐसा प्रेशर डालते हैं, तो ये जब प्रेशर डालते हैं तो वो जो ग्रीस है वो थोड़ा खिसकता है और उसमें से एयर बबल जैसे निकलता है और वो कट की आवाज़ आती है उसमें, जैसे ये किया, ये किया, तो ये सिर्फ एयर बबल है जो निकल रहा है। तो ये अब जो एयर बबल का निकलना जो है ये कोई एबनॉर्मल चीज़ नहीं है, ये नॉर्मल चीज़ है। इसको लेके हमको बच्चों को डांटने की ज़रूरत नहीं है कि ऐसे ना करो, इससे आपके जॉइंट डैमेज हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। सो इट इज़ जस्ट अ नॉर्मल फिनोमिना कि बस जो एयर ट्रैप हुई थी वो ऑयल और ग्रीस के बीच में वो निकल जाती है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। हाँ, कभी कभी ये हर जॉइंट के यहाँ पे थोड़ा थोड़ा टेंडन्स होते हैं जो इस पे मूवमेंट करते हैं, लिगामेंट्स होते हैं जो जॉइंट्स के आजू बाजू उसके मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। तो कोई भी लिगामेंट का जब मूवमेंट होता है तो उसके फ्रिक्शन से, जैसे कोई भी रस्सी अगर गिर्री पे है तो उसको चलाएंगे तो उसके गिर्री की थोड़ी सी आवाज़ आएगी, या रस्सी का जो अंदर जो खिंचाव हो रहा है उसकी एक आवाज़ आपको फील हो सकती है। तो वो हल्का सा फ्रिक्शन की भी आवाज़ लिगामेंट्स और टेंडन्स में हमको फील होती है। अगेन ये कोई बुरी बात नहीं है, ये कोई बीमारी का निशानी नहीं है, ये नॉर्मल चीज़ है, इसलिए हमको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी जब कार्टिलेज अगर घिस जाते हैं, जैसे घुटने में जब कट कट की आवाज़ आती है ना, तो जो कार्टिलेज जो होता है वो गादी का काम करता है, जो दो बोन्स के बीच में एक गादी होती है, और वो प्रॉपर मूवमेंट होने दें बोन्स का और उसमें आपस में घिसने का प्रोसेस ना हो, उसके लिए एक गादी रहती है। विथ एज या जो भी कभी इंजरी हो कुछ हो तो ये गादी जो है बीच की ये घिसने लगती है। जब ये गादी घिसेगी तो कोई पार्ट हो सकता है कभी कभी मूवमेंट में हड्डियां आपस में टकराने लगें, और वो हड्डियों के टकराने के कारण फिर कटकट की आवाज़ आती है। जब ये हड्डी की कटकट की आवाज़ घुटनों के जॉइंट में आती है, ये इंडिकेट करता है कि घुटने की घिसने की शुरुआत हो गई है। यही एक टाइम है जब इसको हम थोड़ा एबनॉर्मल बोल सकते हैं। और आवाज़ से हम ये नहीं बोल सकते कि कितना घिसा है, कई बार अर्ली घिसने की शुरुआत में भी आवाज़ आती है, कई बार पूरा वो घिसा हुआ घुटना होता है तो भी आवाज़ आती है, या पूरा घिस गया है तो पूरी हड्डी चिपक ही गई है तो कोई शायद आवाज़ भी नहीं आए, कोई मूवमेंट भी ना हो उसमें अंदर। तो आवाज़ के बेसिस पे हम घिसना प्रोसेस चल रहा है या शुरू हुआ है इतना हम बोल सकते हैं, पर कितना घिसा है हम ये नहीं बता सकते। तो ये घिसने का अगर प्रोसेस, घुटने में अगर कभी आवाज़ आ रही है तो इसको ज़रूर आपको डॉक्टर को दिखा के एक्सरे या जो भी करवाना है, या ग्रीसिंग के लिए हम और फर्दर क्या कर सकते हैं, उसमें कार्टिलेज की हेल्थ कैसी है वो चेक करवा सकते हैं। बट बाकी जोड़ों में अगर थोड़ी बहुत कट कट की आवाज़ आती है नॉर्मली, या आप ऐसे खुद करते हैं, तो प्लीज़ उसके लिए घबराएं नहीं, इट इज़ नॉर्मल। और ये एक नॉर्मल फिनोमेना है जो सिर्फ एयर ट्रैप होने के कारण होता है। अब इस कट कट की आवाज़ को रिलेटेड भी अगर आपको अभी कुछ क्वेश्चंस रहते हैं
तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछिएगा। बहुत कॉमन चीज़ है, मैंने सोचा ये क्लियर करना ज़रूरी है क्योंकि काफ़ी पेशेंट्स पूछते हैं इस चीज़ के बारे में भी। तो आज मैंने ये भी एक डाउट क्लियर करने की कोशिश की है। थैंक यू।